जिस चीज़ का जैसा टेस्ट होता है मैं कोशिश करती हूँ आप लोगों के साथ वैसा ही शेयर करूँ। अपने पास से मैं कोई 10 की 4 नहीं लगाती हूँ, नहीं उल्टा हो गया 10 की 20 नहीं लगाती हूँ। ख़ैर ये पराठा है भई, मैं क्या बोलूँ उस पराठे के बारे में यार, ये बहुत मज़े का था। रायते के साथ ये और ज़्यादा मज़े का लग रहा था। चिकन की इन्होंने काफ़ी अच्छी फिलिंग की हुई थी पराठे के अंदर। रायता नहीं छोड़ना, कम पड़े और ले लेना, लेकिन रायते के साथ लाज़मी खाना है। मुझे रायते से बहुत ज़्यादा मज़े का लगा था। हर बाइट में चिकन आ रहा था। पीछे भी देखें चिकन से ये अभी तक भरा हुआ, जायका इसका बहुत अच्छा था। प्राइस इसकी 300 है। कुछ सामान लिया था इम्तियाज़ से 150 के, हमने 2 डोनट भी ले लिए थे। इसका टेस्ट भी बेहतर था। चाय के बारे में मैं आप लोगों को क्या ही कहूँ, एज़ यू नो कि जहाँ पे कोयटा बार होटल हो वहाँ चाय बहुत मज़ेदार ही होती है। इम्तियाज़ से जैसे ही आपने एग्ज़िट होना है तो उल्टे हाथ पे आपको ये होटल पड़ेगा हाइपर स्टार के सामने। पराठे की काफ़ी वेराइटीज़ थी इनके पास और आप अंदर बैठ के भी खा सकते हैं।